और बड़ी खबर मौसम से जुड़ी हुई है। आपको बता दें कि मौसम से जुड़ी हुई बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, जहां बताया जा रहा है कि आने वाले 3 घंटे में मौसम विभाग ने जारी किया है अलर्ट और बताया है कि आने वाले 3 घंटों में भारी बारिश और आंधी आ सकती है। तो अगले कुछ घंटे में भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। बड़ी खबर आपको बता दें मौसम से जुड़ी हुई, जहां पर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। बेगूसराय, खगड़िया, सहरसा और बांका में यह अलर्ट जारी किया गया है, जहां पर आने वाले कुछ घंटों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है। मधेपुरा, सुपौल और गया में भी भारी बारिश की आशंका जताई गई है और इसके लिए अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। और फोन लाइन पर हमारे सहयोगी निर्भय जुड़ रहे हैं। निर्भय, फिलहाल मौसम विभाग ने क्या कुछ कहा है? साइट पे एक पोस्ट किया है और उसमें उन्होंने बताया है कि मौसम जो है वो बदलने के साथ साथ अनुमान ऐसा लगाया जा रहा था कि लगभग 11-12 बजे के आसपास बारिश तेज होगी। इसमें बेगूसराय, खगड़िया, सहरसा, मधेपुरा, सुपौल, बांका और गया में तेज आंधी और बारिश आ सकती है। इसके अलावा बताया गया है कि वहां पे बिजली भी गिर सकती है, ठीक है। और मौसम जो होगा उसका तापमान जिस तरीके से बढ़ा हुआ दिख रहा था गया में 2-4 दिन पहले जैसे देख रहे थे कि मौसम काफी बढ़ा हुआ था। हालांकि कल का जो तापमान था उसमें भी कमी आई थी, लेकिन आज जो मौसम विभाग ने असंदेशा जताया है जिसमें कि तेज बारिश की संभावना हुई है और इसको लेकर के रेड अलर्ट के साथ साथ कहा गया है कि बिजली जैसे गिरेगी जिसके बाद वहां पे लोग हो वो सुरक्षित रहें। जी अविनाश। बिल्कुल, फिलहाल तमाम जानकारियों के लिए निर्भय आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे सहयोगी निर्भय जो अधिक जानकारी दे रहे थे। तो आपको बता दें कि पटना मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है और इस तरीके से कई जिलों में भारी बारिश की आशंका जताई है। अगले कुछ घंटे में भारी बारिश की संभावनाएं जताई गई है। न्यूज़ 111 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।